हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ब्लश एंड फिट। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी ये वैसे तो बहुत कॉमन प्रॉब्लम्स हैं, मगर जिस शख्स को होती हैं उसको बिल्कुल निढाल और परेशान कर देती हैं। आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक ऐसी इफ़ेक्टिव होम रेमेडी जो नज़ले ज़ुकाम से आपको बिल्कुल राहत देगी और खांसी को आपसे दूर कर देगी और आप फील करेंगी बिल्कुल फ्रेश और तरोताज़ा। फ्रेंड्स, प्लीज़ मेरे चैनल ब्लश एंड फिट को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन दबाइए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सकें। आइए देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। हमें चाहिए ब्लैक पेपर, काली मिर्च, मुलेठी, लिक्विड राइस, ड्राई जिंजर, सोट, सॉफ्ट फेनल सीड और अजवाइन कैरम सीड्स। आइए देखते हैं इसे हमें कैसे बनाना है। सबसे पहले हम एक बोल लेंगे और उसमें 1 चम्मच काली मिर्च ऐड करेंगे। काली मिर्च हमें नज़ले ज़ुकाम से बहुत ज़्यादा राहत पहुँचाती है क्योंकि एंटी माइक्रोबियल होती है और ये कोल्ड एंड कफ्स के जो पैथोजेंस होते हैं उसे ये किल करती है। ये बहुत पुराने ज़माने से ही इसमें यूज़ होती आ रही है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे मुलेठी। ये देखिए, मैंने इसमें 8 से 10 स्टिक मुलेठी की ली हैं। ये मुलेठी का नेचर एक्सपेक्टोरेंट होता है। ये हमारे सीने में जो जकड़न हो रही होती है उसको दूर करता है। साथ ही हमारी सांस की नली में जो इरिटेशन हो रहा होता है ये उसको भी बहुत राहत पहुंचाती है। और इसमें हम ऐड करेंगे तकरीबन 3 स्टिक सोट यानी ड्राई जिंजर की। ड्राई जिंजर में हम 2 कंपोनेंट होते हैं, जिंजरॉल और शगॉल कहते हैं इनको। ये हमें बहुत ज़्यादा नज़ले ज़ुकाम में तकलीफ़ को दूर करने में बहुत हेल्पफुल होते हैं। और हम इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच सौंफ जो है हमारे चेस्ट कंजेशन यानी सीने की जकड़न को दूर करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है क्योंकि इसमें अल्फ़ा पाइनिन और क्रीसॉल कंपोनेंट होते हैं। ये हमारा जो गले दुखने से जो नज़ले में तकलीफ़ हो रही होती है उसको भी ये दूर करती है। और हम इसमें आधी चम्मच अजवाइन की ऐड करेंगे। ये हमारी जो बंद नाक है उसको खोलती है अजवाइन। और इसमें थाइमोल नाम का एंटीऑक्सीडेंट होता है जो एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है और जो सीने की जकड़न को भी दूर करता है। ये देखिए, ये सब कंपोनेंट हमने इसमें ले लिए हैं सारे। अब हम एक ग्राइंडर लेंगे और ये जो पांचों इंग्रेडिएंट्स हमने लिए हैं इसको हम इस ग्राइंडर में ले लेंगे और फिर इनका एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से ये फ़ाइन पाउडर हमारा रेडी हो गया है। अब हम एक एयर टाइट जार लेंगे और ये जो हमने पाउडर बनाया है उसको हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम इस रेमेडी को सेव करके रख सकते हैं और जब भी ज़रूरत पड़े हम इसे यूज़ कर सकते हैं और ये ख़राब नहीं होता है। सबसे अच्छी बात इसकी ये है। आइए देखते हैं इसे हमें कैसे यूज़ करना है। इस रेमेडी को हमें एक पैन लेना है और उसमें आधी चम्मच हमें जो हमने पाउडर रेडी किया है उसको ऐड करना है और ऐड करेंगे हम उसमें 1 कप पानी। और इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हाई फ्लेम पे हम इसे पकने के लिए रख देंगे। देखिए, इसे हाई फ्लेम पे मैं बॉईल कर रही हूँ। इसे हमें इतना बॉईल करना है कि इसकी जो क्वांटिटी है वो बिल्कुल हाफ़ हो जाए, यानी हमने जो 1 कप वाटर लिया है बिल्कुल आधी कप रह जाए। ये देखिए, अब ये जो हमारी ड्रिंक रेडी हुई है इसको हम एक कप लेंगे और एक स्ट्रेनर की हेल्प से उसमें इसे स्ट्रेन कर लेंगे। ये देखिए, नज़ले ज़ुकाम को दूर करने के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव होम रेमेडी बिल्कुल रेडी है। जब भी आपको या घर के किसी मेंबर को आपके ये परेशानी हो तो आप एक बार सुबह और एक बार रात में सोने से पहले इसको ज़रूर लें। आधी कप ही इसको लेना है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा है तो आप इसे बहुत आसानी से ले सकते हैं। साथ ही ये बच्चों के लिए भी उतनी ही इफ़ेक्टिव है, मगर बच्चों को देने का तरीका ये है कि आप इसको एक बार सुबह में ये हाफ़ कप बना के रख लें और दिन में 3 से 4 बार। अगर छोटे बच्चे हैं तो 1 चम्मच और अगर थोड़े बड़े हैं यानी 7 से 8 साल के तो 2 चम्मच आप इसको 3 से 4 बार दें दिन में। इसको लेने का एक दूसरा तरीका ये है कि अगर आपको सिर्फ खांसी की प्रॉब्लम है, नज़ला ज़ुकाम नहीं है, तो आप इसका आधा चम्मच पाउडर लें और उसमें 1 चम्मच शहद ऐड करें और इनको अच्छे से मिक्स करके आप इसको दिन में 2 बार लें। ये खांसी को दूर करने के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है, आप इसको ज़रूर आजमाएं। ये रेमेडी दोनों ही तरीके से बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। आप इसके रिज़ल्ट मेरे कमेंट सेक्शन में मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। साथ ही आपकी कोई क्वेरी, कोई प्रॉब्लम हो तो मुझसे ज़रूर पूछें। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।